اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مجھے خوشی ہوئی بڑی پرانی شکلوں کو دیکھ کے جو میرے ساتھ تھا. پتہ نہیں کتنے سال پہلے جب دنیا جوان تھی تو تب سے وہ میرے ساتھ تھے، کور کر رہے تھے. اور مجھے خوشی ہوئی کہ آج بھی یہاں ہیں جب اللہ نے مجھے کامیابی دی. اچھا جی، میں سب سے پہلے تو آج آپ کو عثمان بزدار سے ان کا تعارف کروانا چاہتا ہوں. میں بڑی بڑی چیزیں سن رہا ہوں. میں 1.5 مہینہ ہوا ہمیں اقتدار میں، تو ہر قسم کی بات سنتا ہوں کہ جی وہ ہو پنجاب میں کوئی لیڈرشپ صحیح نہیں آئی، تبدیلی کدھر ہے، یہ بھی میں سنتا ہوں. عثمان بزدار تبدیلی کا نام ہے. عثمان بزدار ایک پاس سب سے پاسماندہ علاقے سے آتے ہیں پنجاب کے. نہ وہاں بجلی ہے، نہ وہاں پانی ہے، نہ وہاں ہسپتال ہے. ایک اس علاقے سے آتے ہیں جس سے کبھی کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ پنجاب کا چیف منسٹر کوئی بن سکتا ہے. تبدیلی یہ ہے کہ ہمارا جو چیف منسٹر ہے پنجاب کا، اس نے باہر علاج کروانے نہیں جانا. ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے ہسپتالوں کا کیا حال ہے، ان کو ٹھیک کرنا ہے کیونکہ ان کا علاج ادھر ہوگا. ان کو پتا ہے کہ وہاں گندا پانی پینے سے کتنے بچوں کی کیا حالت ہوتی ہے. مجھے بتا رہے تھے کہ ان کے ہاتھ میں کئی فوتگیاں ہوئی ہیں. ان کو پتا ہے کہ وہاں کیسے گزارا کرتے ہیں جب ایک ہسپتال نہیں ہے ان کے علاقے میں، 2.5 لاکھ آبادی میں ہسپتال نہیں ہے. یہ ایک عام انسان کی درد رکھتے ہیں. میں اس لیے ایک آدمی کو چنا جو، اور اس کے علاوہ ایک ایماندار آدمی ہے. میں بالکل بے خوف ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ عثمان بزدار کرپشن نہیں کرے گا. سب سے بڑا بجٹ ہے اس وقت پنجاب کا، جو پنجاب میں پیسہ خرچ ہوا پچھلے 10 سال میں وہ تقریباً 8,000 ارب تھا. جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے پنجاب کا وہ تینوں صوبوں سے زیادہ ہے. جو صرف لاہور پہ ڈیولپمنٹ فنڈ کا پیسہ سالانہ خرچ ہوتا ہے وہ سارے پختونخوا سے 3 گنا زیادہ ہے. تو میں اس طرح کا آدمی چاہتا تھا جو میں آنکھیں بند کر کے سمجھوں کہ مجھے پتا ہے کہ عثمان بزدار کرپشن نہیں کرے گا. یہ میری سب سے بڑی چیز ہے اور ایک عام انسان کی درد رکھنے والا. اور پھر آج ہی ہے، سب سے ملتے ہیں، ایسے کر کے ہاتھ نہیں ملاتے. وہ تو چھوڑے، اگلے پچھلے جو تھے وہ 4-4 سال اپنے ایم پی اے کو نہیں ملتے تھے، اپنے وزیروں کو سال سال نہیں ملتے تھے. عثمان بزدار سارے ایم پیز کو ملتا ہے. ایک مجھے خاتون کا ٹیلی فون آیا، کہتی میں جانتی بھی نہیں تھی، میں ان کو ٹیلی فون کیا. ایک کیس تھا بچاری خاتون جس کے اوپر بڑا تشدد ہو رہا تھا، کہتی آدھے گھنٹے کے اندر پولیس گئی وہاں. تو یہ اس طرح کا میں چیف منسٹر چاہتا تھا، اور میری نظر میں یہ ہے تبدیلی. تو میں پہلے ان کو انٹروڈیوس اس لیے کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو میں بار بار چیزیں سنتا ہوں، جی پتہ نہیں وہ چیف منسٹر فیل ہو گیا. آج تک دنیا کی تاریخ میں ایک گورنمنٹ جب پاور میں آتی ہے، کسی کے اوپر بھی کوئی پہلے 1.5 مہینے 2 مہینے 3 مہینے فیصلہ نہیں کرتا. ٹائم دو اور آپ کو پتا چلے گا کہ انشاءاللہ یہ سب سے کامیاب چیف منسٹر ہوں گے پنجاب کے. اچھا جی، میں اب آگے چلتا ہوں. میں یہ آج پریس کانفرنس کر رہا ہوں پہلی دفعہ. یہ پہلی پریس کانفرنس ہے میری جب سے میری پارٹی پاور میں آئی ہے اور میں پرائم منسٹر بنا ہوں. میں یہ سمجھتا تھا یہ ضروری ہے کہ اپنی قوم کو میں یہ بتاؤں کہ یہ ہوا کیا ہے ہماری قوم کے ساتھ. یہ جو پچھلے دور میں تجربہ کار پالیٹکس ہوئی ہے، تجربہ کار پالیٹیشن تھے، انہوں نے آج کدھر چھوڑا ہے پاکستان کو. کیونکہ ابھی تک یہ یاد رکھے کہ ابھی ہمارا یہ جو سپلیمنٹری بجٹ یا جب کہہ رہے منی بل ہم لے کے آئے ہیں، یہ ابھی آیا ہے ہمارا. ابھی تک ہماری کوئی پالیسی نہیں بنی، پالیسیز اب سے ہماری شروع ہوں گی. ہماری پالیسیز کا آپ پہلی دفعہ دیکھیں گے امپیکٹ جو ہم پبلک کے سامنے رکھیں گے، وہ 100 دن کے بعد ہے.
सौ दिन एक जज किया जाता है एक पार्टी को, एक नई पॉलिटिकल पार्टी को। कोई भी पार्टी को इस स्टेज पे जज इसलिए नहीं करता कि अभी तो हम पॉलिसीज हमारी बन रही हैं, हमारी हम रिफॉर्म्स लेके आ रहे हैं, इनके असरात आते आते जल्दी से जल्दी आपको 100 दिन में नजर आएंगे, और इंशाल्लाह ये बाद में आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलेगा कि कितनी बड़ी तब्दीली आ रही है। क्योंकि हम एक जो अब ये समझना है, गाड़ी जा रही है, इसका रास्ता बदल रहे हैं, इसका रुख बदल रहे हैं, और वो आपको नजर आना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह जब हम अपना 100 दिन का जब हमारा पीरियड पूरा होगा तो हम आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। तो अभी अभी तो जो पाकिस्तान के हालात हैं वो सारे पिछले 5-10 साल से जो हुआ है वो आपके सामने रखते हैं। ये इस वक्त पाकिस्तान किधर खड़ा है, मैं ये बार बार कह बैठा हूं कि पाकिस्तान की जो कर्जा था आज से 10 साल पहले वो 6,000 अरब रुपया था। 6,000 अरब से गया 2013 में 15,000 अरब। 6,000 अरब पाकिस्तान की 60 साल तारीख का कर्जा जड़ा हुआ था, और सिर्फ 5 सालों में वो 6,000 से 15,000 अरब पे गया। और तब नून लीग कहती थी कि आसिफ जरदारी का बदतरीन दौर था पाकिस्तान की तारीख में। आप सब सुनते होंगे क्योंकि आप इतने छोटे तो नहीं, आपको याद होगा वो कि जब ये कहते थे कि जी बदतरीन दौर है। 2013 से 2018 तक पाकिस्तान का कर्जा गया 28,000 अरब पे। कभी भी इतना बड़ा जंप कर्जे का इस मुल्क की कोई तस्वर भी नहीं कर सकता था। 28,000 अरब पे आज पाकिस्तान का टोटल कर्जा खड़ा हुआ है। हमारा जो बैरून मुल्क कर्जा था वो गया 60 अरब डॉलर से 95 अरब डॉलर पे। हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट था जो 2013 में वो था 2 अरब डॉलर, और अब है 16 अरब डॉलर इस 2018 में। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि ये एक आप जब कहते हैं ना कि जी बड़ी तजर्बाकार टीम है, पंजाब स्पीड थी, हमने बड़ी तरक्की की। आप एक समझ ले, घर है, मुल्क एक घर है। आपने अगर घर की सेहत जज करनी है कि घर की सेहत क्या है, तो सीधा सीधा एक सवाल पूछे कि आपके क्या खर्चे और आपकी आमदनी बैलेंस्ड है। आपकी सेहत बड़ी अच्छी है अगर आपकी आमदनी ज्यादा और खर्चे कम है। लेकिन जब आपके खर्चे ज्यादा और आमदनी कम है और आपको कर्जे लेने पड़ते हैं, इसका मतलब आपके घर की हालात बुरे हैं। तो जब एक मुल्क के ऊपर 28,000 अरब का कर्जा चढ़ जाए, इसका मतलब कि हालात बुरे हैं, और कभी भी इतने बुरे नहीं थे। उसके बाद आगे आ जाए बिजली, 480 अरब रुपए की सर्कुलर डेट 2013 में समझा जाता था कि तारीख में कभी इस तरह की गर्दिशी कर्जे यानी सर्कुलर डेट कभी इतनी नहीं हुई। पावर सेक्टर में, बिजली में इन्होंने आते साथ ही 480 अरब रुपया दिया, और उसके बाद आज कर्जा बिजली के पावर सेक्टर का कर्जा है तकरीबन 1200 अरब रुपया। 1200 अरब रुपया आज हमारा कर्जा चढ़ा हुआ है पावर सेक्टर में। गैस, जिसका कभी खसारा हुआ ही नहीं था, 2013 में कोई खसारा नहीं था, आज 157 अरब रुपए का खसारा चढ़ा हुआ है गैस सेक्टर के ऊपर। फिर पाकिस्तान स्टील मिल 10 साल पहले 8 अरब रुपया सरप्लस पड़ा हुआ था पाकिस्तान स्टील मिल में 2008 में। वो स्टील मिल खसारे में गई जो 2008 से 2013 में, और वो स्टील मिल बंद हो गई नून लीग के इस पिछले दौर में, और आज उसके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है 157 अरब।
187 अरब, और रेलवे उसके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है 37 अरब। पीआईए का कर्जा था 2013 में 152 अरब, आज पीआईए का कर्जा है 360 अरब। मैं ये आपको सारे इसलिए बता रहा हूं कि आपको पता हो कि आज पाकिस्तान खड़ा किधर है। मैं ये इसलिए अपनी कौम के सामने आज आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं कि इंशाल्लाह इस मुल्क में जो भी मैंने 1.5 महीने में अंदर से आप गवर्नमेंट देखी है, इस मुल्क में इतनी पोटेंशियल है, इतनी चीजें हैं कि इंशाल्लाह ये मेरे में मुझे कोई शक नहीं है कि ये बड़ी तेजी से मुल्क उठेगा। हर तरह की बलूचिस्तान जाओ तो वहां क्या चीज की कमी नहीं है। चार ऐसे उनके मेन मिनरल्स हैं जिनकी इस वक्त असेस्ड वैल्यू है 460 अरब डॉलर। पंजाब के अंदर, पख्तूनख्वा के अंदर हाइड्रो पोटेंशियल, यानी हर चीज यहां अवेलेबल है। इन्वेस्टर तैयार हैं पाकिस्तान के अंदर आने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए। सिर्फ अगर हम जो देख रहे हैं कि हमारा करप्शन आप कम कर दें, गवर्नेंस सिस्टम कर दें, वो तैयार बैठे हुए आने के लिए। लेकिन ये जिधर आज हमें छोड़ा हुआ है, ये एक मुश्किल वक्त से पाकिस्तान गुजरेगा। सिंपल चीज ये है, मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। अब ये जो बिजली का खसारा है 1200 अरब, अब अगर कीमतें नहीं बढ़ाएंगे ये खसारा और बढ़ जाएगा। वैसे ही लोग आज कर्जा देने के लिए, बैंक कर्जा नहीं दे रहे आज बिजली के सेक्टर के ऊपर, क्योंकि 1200 अरब रुपए का कर्जा चढ़ गया। गैस के सेक्टर में जब 157 अरब रुपए का गैस का सेक्टर कर्जा है, वो अगर आप कीमतें ना बढ़ाए वो कर्जा और ऊपर चला जाएगा। क्योंकि अब से लेके जब तक इंशाल्लाह जब हम चेंजेस हमारे जब आने शुरू होंगे, तो तब तक कैसे हम इनको चलाएंगे, गैस और बिजली को। तो मैं आज आपके सामने एक बात कह रहे आया था, क्योंकि मैंने अब जो देखा, जो मैंने शहबाज शरीफ को मंडेला बनते देखा, जिस तरह जनाब लोग इस तरह उसको सामने आए हुए हैं, गाड़ी के सामने नारे मार रहे हैं, उनके लोग तकरीरें कर रहे हैं, तो मैं इसलिए आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं कि देखिए, 22 साल से मैं कह रहा था कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करप्शन है। ये जो आज हमको मैं आपको चीजें बताई हैं, ये सिर्फ और सिर्फ करप्शन की वजह से आज पाकिस्तान यहां खड़ा है। हमारा बच्चा बच्चा मकरूज हो गया, इसके सबके पीछे करप्शन है। क्या किसी को यह समझ नहीं आ रही थी जब ये कर्जे बढ़ते जा रहे थे कि हमें इसलाह करनी है, हमने ये सारे इदारों को ठीक करना है? कोई किसी को नहीं समझ आ रही थी कि आप कर्जे लिए जा रहे हैं, ये सोचे कि कर्जे वापस कैसे करने थे? क्या किसी ने सोचा था कि कर्जे वापस कैसे करेंगे? आप जब एक कर्जा लेते हैं, मैं फैक्ट्री के लिए कर्जा लेता हूं, मैं फैक्ट्री से नफा कमाता हूं, मैं फिर कर्जे वापस कर देता हूं। आप ऑरेंज ट्रेन के लिए कर्जा ले रहे हैं और वो मजीद और खसारे में जा रही है। ये जो 3 मेट्रोज बनाई हैं, आपको पता है पंजाब गवर्नमेंट हर साल इसके ऊपर कितना खसारा अदा कर रही है? 8 अरब 800 करोड़ रुपया। तो पहले कर्जे लेके चीजें बना रहे हैं और वो मजीद और नुकसान कर रही हैं, तो ये कर्जा वापस कैसे करना है? और क्या इनको ये समझ नहीं थी कि ये कर्जे की कीमत अदा कौन करेगा? कौन करेगा कर्जे की कीमत अदा? जो लोग कर्जा दे रहे हैं उनको कर्जा वापस मांगना है, वो कैसे अदा होगा? सिर्फ पाकिस्तान में इस वक्त 70,000 लोग हैं जो टैक्स देते हैं, जिन्होंने टैक्स अपनी तनख्वाह दिखाई है 2 लाख रुपए महीना से ज्यादा। सिर्फ 70,000 लोग हैं 22 करोड़ लोगों के अंदर। अब तो इन्होंने तो नहीं देना टैक्स, तो कौन टैक्स देगा? अवाम देगी महंगाई के जरिए। तो क्या इनको नहीं पता था? तो असेंबली में जब मैं देख रहा था, खड़े होकर कह रहे हैं जी वो चीजें महंगी हो गई, तो चीजें महंगी होनी है ये जो आप छोड़ के जा रहे हैं, इसके अलावा कैसे कर्जा वापस करना है? तो मैं आज इसलिए फिर से मैं रिपीट करता हूं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए कर रहा हूं
कि सिर्फ एक तरीका है, हम महंगाई ना करें, हम कर्जा वापस भी करें और महंगाई ना करें, सिर्फ एक तरीका है, इनका चोरी किया हुआ लूटा हुआ पैसा पाकिस्तान में वापस लेके आए। सिर्फ एक तरीका है कि पैसा, ये जो करप्शन का पैसा है, ये वापस करें। उसके अलावा और थोड़ी देर अभी आगे जाके मैं आपको बता रहा हूं कि इंशाल्लाह हम जो कदम उठा रहे हैं, ये हम इतना पैसा इकट्ठा करेंगे, इस मुल्क में कोई पैसे की कमी नहीं है। लेकिन ये जो पीरियड है, जो भी हम करेंगे, मसलन हम FBR को ठीक कर रहे हैं, हम टैक्स बेस बड़ा कर रहे हैं, हमने अभी नोटिसेस दे दिए लोगों को जिनके पास बड़े बड़े घर है, टैक्स नहीं दे रहे, लेकिन उसको टाइम लगेगा। हमने अभी, मैं आपको बताऊं, हमने 10,000 प्रॉपर्टीज पकड़ी हैं जो बाहर हैं, मुल्क से बाहर, बरतानिया में, दुबई में, UAE में 10,000 प्रॉपर्टीज। अब इनकी हम तफ्तीश कर रहे हैं, उनमें जायज भी होंगी, लोगों ने टैक्स दे के पैसे से बाहर पैसे लेके गए हुए हैं, जायज चैनल्स के जरिए लेके गए हैं, लेकिन ये इनको भी पता था कि इन्होंने कभी तफ्तीश नहीं की। क्यों नहीं उन्होंने पता चलवाया कि दुबई के अंदर पिछले 4 साल में 900 अरब रुपए की पाकिस्तानियों ने प्रॉपर्टी ली है? क्या इनका बनता नहीं था कि पता चलवाते कि ये क्या पैसा जायज बाहर गया है? 9 अरब डॉलर पाकिस्तान से बाहर गया है। क्या किसी ने पता नहीं चलाना था कि यहां हम कर्जे लेते फिर रहे हैं, मुल्क मुकरूज हुआ हुआ है, इनके 5 साल में 35 अरब डॉलर का कर्जा लिया है? तो कोशिश यही कर लेते कि शायद अगर ये मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है और ये बच जाए पैसा, तो हो सकता है कि हमें कर्जा ना लेना पड़ता। किसी ने कोशिश नहीं की, हम कर रहे हैं। हम अभी तक हमने 895 प्रॉपर्टीज की डिटेल्स मंगवा ली हैं, हमने 300 लोगों को अब नोटिसेस दे दिए, जिनमें से मैं अभी भी आपको बता दूं कि पता चल, एक दो बड़े हम जिनके वहां दुबई में फ्लैट्स हैं, नहीं वो अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन वो एक बड़ी शख्सियत के, वो नौकर के नाम पे है। आपको पता है ना, पाकिस्तान में कमाल चीजें हो रही हैं। फलूदे वाले के पास 2 अरब रुपया निकला है, 70 ऐसे अकाउंट पकड़े गए हैं, तकरीबन 70 अकाउंट्स पकड़े गए हैं। कोई बेचारा छाबड़ी वाले के पास कोई 1 करोड़ रुपया निकलाया है, और अभी लॉटरी नहीं जीता है, वैसे ही निकलाया, उसे नहीं पता। कोई स्टूडेंट के नाम पे 1 करोड़ रुपया निकला है। ये हमारी FIA अब ये सारी चीजें कर रही है, ये पहले भी हो सकता था, ये हमारे दौर में, तो ये इसमें भी इंशाल्लाह हम काफी पैसा इकट्ठा करेंगे। उसमें हम एक और काम कर रहे हैं, हमने एक यूनिट सेटअप किया है अपने प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट के अंदर, और अब उस यूनिट का सिर्फ काम ये होगा, एसेट रिकवरी यूनिट है। उसमें हमने FIA से भी लोग रखे हुए हैं, उसके अंदर FBR के भी लोग हैं, स्टेट बैंक के भी लोग बैठे हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ बाहर से जो पाकिस्तानी पैसा बाहर गया है उसको रिकवर करने का ये यूनिट है। उसके लिए हमने MOUs भी साइन कर लिए हैं, बरतानिया के साथ भी, स्विट्जरलैंड के साथ हम करने जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं उनसे भी, और उनसे अच्छी बातचीत हो रही है, दुबई से भी हम कोशिश करेंगे। हमारी सिर्फ कोशिश है उनसे इंफॉर्मेशन लेना। ये इंफॉर्मेशन स्विट्जरलैंड से बड़ी 2014 के बाद कोई भी ले सकता था, लेकिन किसी ने कोशिश नहीं की लेने की, तो वो भी हम ले रहे हैं। तो ये हम पैसा लेके आ रहे हैं। हमने अब एक्सपोर्ट्स के लिए खास तौर पे अपनी इंडस्ट्री की मदद किया ताकि एक्सपोर्ट्स बढ़े, इन्वेस्टमेंट हम लेके आ रहे हैं इंशाल्लाह। आप देखेंगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, गवर्नेंस सिस्टम ठीक कर रहे हैं, चोरी रोक रहे हैं, बिजली की एक और तरीका हम कोशिश कर रहे हैं कि बिजली की चोरी रोके, पावर जनरेशन प्लांट ठीक करें, ट्रांसमिशन लाइन्स ठीक करें, लेकिन इसको टाइम लगेगा। अभी सिर्फ एक ही तरीका है कि हम ये जिस तरह की चोरी हुई है पाकिस्तान में, ये रिकवर करें। तो मैं अभी बताऊंगा कि हम कैसे जा रहे हैं, लेकिन मैं अब फिर वापस आता हूं हमारे मंडेला साहब के ऊपर, कि जिस तरह की उन्होंने, ऐसे लगा कि जैसे पता नहीं कौन सी क्यामत आ गई, कि जनाब उनको बुला लिया तफ्तीश, और हमारे मुझे कह रहे हैं, क्या मैं विक्टिमाइजेशन कर रहा हूं कि ये जनाब इमरान खान करवा रहा है विक्टिमाइजेशन, उनके
लोग बोल रहे थे, विक्टिमाइजेशन होती है जब आप इक्तदार में आके लोगों के ऊपर वो केसेस करते हैं जो बेबुनियाद होते हैं। ये विक्टिमाइजेशन हम कैसे करें? ये जो केसेस हैं, ये 10-10 महीने पहले केस चल रहे हैं। ये जो केस है, ये वो केस है जिस पे मुझे बड़ा इतराज हुआ कि चेयरमैन नैब ने एक स्टेटमेंट दी इलेक्शन से पहले। उन्होंने कहा कि जी हम इलेक्शन से पहले अब कोई केसेस शहबाज शरीफ के ऊपर नहीं करेंगे, उनको हम नैब पे नहीं बुलाएंगे। मैं हैरान हो गया देख के, ये कौन सा इंसाफ है? मुझे बड़ा इख्तलाफ है अपने नैब के चेयरमैन से। ये ऐसे ही है कि जनाब एक क्रिकेट मैच हो रहा है, मैच फिक्सिंग में कोई पकड़ा जाए और वो कहने जी अभी हम नहीं पकड़ेंगे, जब सीरीज खत्म होगी फिर पकड़ेंगे। वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर, वो ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका मैच, ऑस्ट्रेलियन कप्तान जो कि ऑस्ट्रेलियन की तारीख का शायद सबसे बड़ा खिलाड़ी निकल रहा है, वो बॉल टेम्परिंग में पकड़ा गया। तो ये ऐसे है कि ऑस्ट्रेलियन बोर्ड कहने जी पहले सीरीज खत्म हो जाए फिर एक्शन लेंगे। कानून तो वो होता है, जब कोई जुर्म होता है अब एक्शन लेते हैं। तो नैब चेयरमैन कह रहे हैं नहीं जी पहले इलेक्शन हो जाए फिर, और अब नून लीग वाले कह रहे हैं कि देखें जी ये इलेक्शन को मुतासर करने के लिए किया। ये साथ साथ 8-8 महीने साल पहले केसेस शुरू हुए थे, ये केसेस बहुत पहले खत्म हो जाने चाहिए थे। कहते हैं जी इमरान खान ने केसेस कराए हैं। अगर इमरान खान के नीचे आज नैब होती तो कम अज कम 50 लोग जेलों में होते आज। ये शुक्र करें मेरे नीचे नैब नहीं है। मैं तो अब देख रहा हूं ना चीजें, FIA मेरे नीचे है, IB मेरे नीचे है, अब तो FBR के, मैं ये जो चीजें देखी हैं, जो लोगों के हमने चीजें निकाली हैं, मैं हमेशा मुझे पता था करप्शन बहुत बड़ी हो रही है पाकिस्तान में, मुझे अंदाजा नहीं था कितनी करप्शन हो रही है इस मुल्क में। अभी मैं ये जो जितने भी वो मैं देख रहा था सारे लाइनों में बैठ के बड़े शक्लें बना के जी बड़ा जुल्म हुआ शहबाज शरीफ से, मैं उनकी शक्लें देख रहा था, उनमें से मुझे कई वो लोग नजर आ रहे थे जो मुझे पता है उनके कितनी बड़ी, अभी उनका भी नाम आने वाला है, और मुझे लग रहा था वो इसलिए ऊंची ऊंची शहबाज शरीफ के लिए नहीं बोल रहे थे कि उनको कोई शहबाज शरीफ किसे बहुत प्यार है या उनको लगता है कि ये बेकसूर है, वो डरे हुए हैं उनकी बारी आने वाली है और इनकी बारी आएगी। ये जो ड्रामे हो रहे हैं ना जी, जमहूरियत खतरे में है, ये जमहूरियत बचाने के लिए सारे इकट्ठे हो रहे हैं। ये सारे याद रख लें कि जो भी आपने मुजाहरे करने हैं, आपने अगर धरना देना तो मैं कंटेनर आपको दे देता हूं, असेंबली में अगर आपने कोई शोर मचाना है बेशक मचाएं। मैं अपनी कौम से वादा करके आऊं कि मैंने एक एक को पकड़ना है, एक को नहीं मैंने छोड़ना। जो इन्होंने इस कौम से जुल्म किया, हमारे बच्चे बच्चे को मकरूज किया है, ये कान खोल के सुन लो कि एक को तुम्हारे को नहीं मैं छोड़ूंगा। कोई NRO नहीं होगा, जितना मर्जी शोर मचाना मचाओ, इस कौम को आपने, हमारे बच्चों बच्चों को, उनका जो हक था, जो बेचारे आधी आबादी, हमारे आधे बच्चे स्टंटेड ग्रोथ है, गजा नहीं मिलती पूरी, यहां बीमारियां देखें पाकिस्तान में, हेपेटाइटिस सी की एपिडेमिक है, सबसे ज्यादा गंदा पानी पीने की बीमारियों से बच्चे मर रहे हैं हमारे, दुनिया में तकरीबन सबसे ज्यादा औरतें मरती हैं डिलीवरी पे, हमारे अस्पतालों में 4-4 लोग बिस्तरों पे हैं, और ये लोग जो इस मुल्क को बेदर्दी से इन्होंने चोरी किया है, ये समझते हैं कि ब्लैकमेल कर लेंगे कि जिद मुजाहरे करके और हम कुछ नहीं करेंगे। मैं फिर से आपको कहता हूं, आप और काम को कहता हूं, आप कौम को कह रहा हूं बेफिक्र हो जाओ, हमने किसी को नहीं छोड़ना। ये मुल्क, अगर इस मुल्क को हमने निकालना है इस दलदल से, तो जब तक हम करप्शन के ऊपर काबू नहीं पाएंगे ये मुल्क नहीं निकलता। मलेशिया के अंदर कल उनके एक्स प्राइम मिनिस्टर की बीवी को उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग में पकड़ लिया, उन्होंने तो नहीं कहा जमहूरियत खतरे में आ गई है। उधर साउथ कोरिया के एक्स प्रेसिडेंट को 15 साल की करप्शन में जेल दे दी है, वहां तो जमहूरियत खतरे में नहीं हुई। चाइना के अंदर 4 सालों में 400 से ज्यादा वजीरों को जेलों में डाला है, कईयों को फांसियां दी हैं, वहां तो उनकी ग्रोथ नहीं रुकी, वो तो सबसे तेजी से आगे बढ़ रही है।
یہاں جس کو ہاتھ ڈالو جمہوریت خطرے میں آ جاتی ہے. ادھر وہ بلاول بھٹو کی سٹیٹ پٹ ہے, وہ جی اپوزیشن لیڈر کو پکڑ لیا. جمہوریت تکڑی تب ہوتی ہے جس جمہوریت کے اندر احتساب ہوتا ہے, جس جمہوریت میں حکمرانوں کا حکمرانوں جواب دہ ہوتے ہیں. مجھے انہوں نے وکٹمائزیشن کی بات کرتے ہیں, میں نے جب سے پیناما اٹھایا 6 میرے اوپر کیسز کیے انہوں نے الیکشن کمیشن پہ, انہوں نے 33 میرے اوپر ایف آئی آر کاٹی دہشت گردی کے اوپر, انہوں نے میرے اوپر سپریم کورٹ میں کیس کیا. ایک سال میں نے جواب دیا سپریم کورٹ میں, میں تو کوئی اقتدار میں ہی نہیں کبھی رہا تھا, میں نے 40 سال پرانے ریکارڈز کے جواب دیے سپریم کورٹ میں, اپنا 40 سال پرانا کانٹریکٹ دکھائے. میں باہر سے کمائی کر کے پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں, پاکستان کا فائدہ کروا رہا ہوں. میں نے ایک سال جواب دیا, میں نے تو نہیں لوگ اکٹھے کیے سپریم کورٹ کے باہر, میں نے تو نہیں. میں آپ کو پتا ہے کہ اگر سٹریٹ پاور ہے کسی کے پاس تو وہ تحریک انصاف کے پاس ہے. یہ تو مشکل سے پیسے دے کے قیمے کے نان کھلا کے 50 لوگ جمع کرتے ہیں, ہم وہاں لاکھوں لوگ جمع کر سکتے تھے. میں نے تو نہیں کچھ کیا, میں نے جا کے جواب دیا, پوری عدالت کو سیٹسفائی کیا. یہاں ان کو پکڑو, وہ بڑے بھائی کو پکڑو, وہ جا کے نیب سے کہتے جی میرے سوالوں کا جواب نہیں دیا, چوری آپ نے کی اور جواب اور نیب والے دیں آپ کو. ادھر جا کے شہباز شریف وہ منڈیلا بنے ہوئے, وہاں شور مچ رہا جی, وہ عورتیں شکلیں بنائی ہوئی, پتہ نہیں کون سا آسمان نیچے گرنے لگا ہے. یہ بلیک میل, یہ اس ملک کا صاحب اقتدار بلیک میل کرتا ہے, آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں, یونین ہے ان کی کرپشن کی. ہم جی الیکشن اکٹھے لڑ رہے ہیں, اب تک وہ نون لیگ اور وہ جو میں بڑی دیر سے کہہ رہا تھا, یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور یہ زرداری اور یہ شریف, یہ ہمیشہ میں کتنی دیر میری آپ سٹیٹمنٹس آپ میں کہیں پتا ہوگا, میں کہتا تھا کہ نورا کشتی ہے, اوپر سے لڑائی اندر سے بھائی بھائی. اب یہ ثابت ہو گیا اکٹھے مل کے جناب بھائی بھائی الیکشن لڑ رہے ہیں, تحریک انصاف کو روکنا ہے, وہ جمہوریت خطرے میں ڈال رہی ہے. آپ جو مرضی کریں اکٹھے ہوں, قوم کے سامنے سب پتا چل جائے گا کہ جب ایک ہی کرپشن کو ہاتھ ڈالا جاتا ہے ساری کرپشن کی وہ یونین اکٹھی ہو جاتی ہے, کولیشن مل جاتی ہے کرپشن کی. صرف ایک مقصد ہوتا ہے, کوئی دینی جماعت ہو ہے, کوئی اپنے آپ کو لبرل کہتا ہے, کوئی پتہ نہیں سینٹرسٹ کہتا ہے, کرپشن ایشو آتی ہے, سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. کس لیے؟ جمہوریت بچانے کے لیے. یہ جمہوریت بچانے کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں. میں آج آپ کو پھر سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم نے اپنے ملک میں یہ جو مہنگائی آنے والی ہے, کیونکہ قرضے واپس کرنے ہیں, قرضے تو واپس سوائے لوگوں کے اوپر چیزیں مہنگی کر کے اور قرضے کیسے واپس کریں گے, صرف ایک ہی طرح واپس کریں گے, ان سے ہم نے پیسہ نکالنا ہے. اس کے لیے میں نیب چیئرمین کو آج پھر سے کہہ رہا ہوں, کسی قسم کی آپ کو مدد چاہیے, وکیل چاہیے, انویسٹیگیٹر چاہیے, گورنمنٹ دینے کے لیے تیار ہے آپ کو. مجھے میرے خیال میں آپ کی سپیڈ بہت سلو ہے, میں ہوتا تو میں پھر سے کہہ رہا ہوں کم از کم 50 ابھی بڑے بڑے مرغوں کو میں نے جیل میں ڈالا ہوتا. میں ان کو پوری ہیلپ دے رہا ہوں, اور اس کے علاوہ انشاءاللہ آنے والے ہفتے پہ ہم ایک قانون نکالنے لگے ہیں, وسل بلور ایکٹ, اور ساتھ ساتھ وٹنس پروٹیکشن. ہم کیا کرنے لگے ہیں کہ ہم ایک قانون نکالیں گے کہ جو بھی کسی کرپشن, جو حکومت کے خلاف کرپشن ہوئی ہو, جو بھی اس کی نشاندہی کرے گا اور وہ ریکوری ملے گی, اس کو 20% ہم اس کا دیں گے. اور میں تو اب اربوں روپے کی بات کر رہا ہوں, اب سوچیں 1 ارب روپے کا 20% کیا ہوگا, کتنا آسان ہے کمائی سب کے لیے. تو جو بھی نشاندہی کرے گا ہم قانون بائی لا ہم اس کو 20% دلوائیں گے اس سے جو ریکوری ہو. تو آپ سب یہ زیادہ مشکل آپ کا پروفیشن ہے, آپ سب اگر کوشش کریں کہ آپ کوئی 2-3 ارب روپیہ آرام سے آپ کما سکتے ہیں جس طرح کی چوری ہے. اب سوچیں کہ اگر ایک فلوتے والے کے بینک اکاؤنٹ میں 2 ارب روپیہ جا سکتا ہے تو کتنے پیسے کی آپ بات کر رہے ہیں. یہ اچھا یہ کیوں فلوتے والے کے پاس آیا دو, یہ کرتے کیا ہیں کہ لوگوں کے ID کارڈز لے لیتے ہیں, بڑے بڑے گورنمنٹ کے کانٹریکٹس ہوتے ہیں, کانٹریکٹ سے
ओवर पैसा निकालते हैं, वो पैसा रखते हैं, ये आईडी कार्ड लेके बैंक अकाउंट, उधर पैसा चला जाता है। उसके बाद उस पैसे को निकाल के डॉलर्स में कन्वर्ट करके बाहर भेज देते हैं। मुल्क को पहले तो नुकसान होता है जो पैसा चोरी होता है कौम का, फिर जब डॉलर लेके बाहर भेजते हैं वो दुगना नुकसान होता है, जिसको मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। इंशाल्लाह हम पूरी तरह करप्शन के ऊपर हाथ डालेंगे, हम करप्शन का पैसा रिकवर करेंगे। हमने बाहर से भी शुरू कर दिया और इंशाल्लाह जो बाहर की प्रॉपर्टीज, वो भी बरतानिया का होम मिनिस्टर आए थे, उनसे हमने बात की, उन्होंने एक तो पकड़ लिया है, एक वो पॉलिटिशियन का फ्रंट मैन था जिसके करोड़ों रुपया पकड़ा गया है लंदन में। इस तरह के इंशाल्लाह अभी आने वाले दिनों में और आपको कौम को खुशखबरियां सुनाएंगे। हमने ये जो फॉलो कर रहे हैं, ये एक जो FIA ने जो चीज़ें दिखाई हैं, आप हैरान हो जाएंगे कि कितना पैसा अभी तक रिकवर किया है। सवाल ये है कि ये सारी चीज़ें पहले भी थी, ये क्यों पहले कोई किसी को क्यों फिक्र नहीं थी, क्यों नहीं ये सोचा इन्होंने कि ये फिक्टिशियस अकाउंट्स के ऊपर अरबों रुपए, क्यों नहीं कोशिश की, क्यों नहीं किसी ने कोशिश की दुबई की। मैं एक और आपको बता दूं कि हमारी जो इंक्रोचमेंट, एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चल रही है, अब तक 4,647 केनाल जमीन हमने इस्लामाबाद में पकड़ी है। इसकी कीमत हम लगाते हैं कि इसकी कीमत तकरीबन 200 से 300 अरब रुपया, ये हमने पकड़ा। ये सिर्फ इसका, अगर हम अभी इसको बेच सकें तो अभी हमें पैसा मिल सकता है, लेकिन क्योंकि इसका टाइम लगेगा प्रोसीजर बेचने का, इसलिए अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है ये इतना पैसा। पंजाब में अब तक हम 2000 एकड़ जमीन पकड़ चुके हैं, जिसमें से एक पॉलिटिशियन 2400 केनाल जमीन के ऊपर कब्जा करके बैठा हुआ था। चलें छोड़े ना इनको, आहिस्ता आहिस्ता अब पता चला कि क्यों इतनी जोरों शोरों से, ये पता है कि चोरों को डिफेंड करते थे, क्यों करते थे, क्योंकि खुद सारे लगे हुए थे, सारों की खुद स्टेक्स थे। तो इंशाल्लाह आपको खुशखबरी देंगे, अगले हफ्ते हम ये कानून पास कर देंगे, पूरी तरह तहफ़ देंगे जो भी हमारे सामने चीज़ें, ये जो विटनेस प्रोटेक्शन जिसे कहते हैं, जो भी हमारे सामने निशानदेही करेगा उनको हम पूरी तरह तहफ़ देंगे। और जिस तरह मैंने कहा कि विसल ब्लोअर, जो भी विसल ब्लो करेगा उसको इंशाल्लाह 20% जायज़ तरीके से उसके पास जाएगा, मुल्क का भी फायदा करवा देगा और अपना भी हमेशा के लिए फायदा करवा देगा। आपका एक लोकल बॉडीज पे भी इनिशिएटिव था जिसपे आप मुतअद्दिद इजलास कर चुके हैं, तो लोकल बॉडीज का सिस्टम कहाँ तक आपकी जो मशावरत पहुंची सर? इंशाल्लाह जी, जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, आज मैंने पंजाब की कैबिनेट और पख्तूनख्वा की कैबिनेट दोनों से ये डिस्कस कर लिया, हमने तजवीज़ देंगे सिंध को और बलूचिस्तान को भी। ये वो बल्दियाती निज़ाम है जो कि हमने सारे पाकिस्तान का स्टडी किया कि हमारे बल्दियाती निज़ाम क्यों नहीं कामयाब होता था, ये उससे सबसे सीख के हमने एक निज़ाम लेके आ रहे हैं। और ये वो निज़ाम है जो कि गाँव की सतह के ऊपर लोगों को एम्पावर करेगा। तो ये विलेज के इलेक्शंस होंगे और फिर तहसील के डायरेक्ट इलेक्शंस होंगे तहसील नाजम के, और जो विलेज के लोग इलेक्शन जीते होंगे गांव के, वो बन जाएगी पार्लियामेंट, और वो जो डायरेक्ट इलेक्शन से तहसील का नाजम जीत के आएगा उसको एम्पावर करेंगे वो तहसील की डेवलपमेंट, और डायरेक्टली पैसा नीचे जाएगा गाँव की डेवलपमेंट के लिए। ये इंशाल्लाह ये वो निज़ाम होगा जो कि नीचे से लोगों को एम्पावर करेगा। जी अच्छा खान सर ये फरमाइए कि आपका कंपैरिजन जो है ना वो आजकल तैयब उर्दगान से किया जा रहा है, तो तैयब उर्दगान जब 2002 में इक्तदार में आए थे तो 26 बिलियन डॉलर तुर्की में कर्जा था, और अब ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आप भी उन्हीं की तरह जो है वो पाकिस्तान को ऊपर लेके जाएंगे। उन्होंने कर्जा ना लेने का ऐलान किया, लेकिन आपकी हुकूमत ने जब इक्तदार में आने से पहले ऐलान किया था कि कर्जा नहीं लेंगे, लेकिन अब दोबारा IMF के पास जो है वो जाया जा रहा है, तो कब तक हम ये एक्सपेक्ट करें कि आप ये ऐलान करेंगे कि कर्जा नहीं लिया जाएगा? देखिए मैंने आपके सामने रख दिया, अब कोई मुझे बता दे कि आज से शुरू करना ना, ये तो अब तक जो हुआ
उससे हमारा गवर्नमेंट का तो कोई ताल्लुक नहीं ना, वो तो सारा पिछले 10 और 5 साल में कर्जा चढ़ा है। अब मसला ये है कि हम इधर से निकले कैसे। हाँ, एक तरीका ये है कि बाहर की हम बात कर रहे हैं, बाहर के ममालिक से, कि हमें थोड़ी देर हमारे हमारे स्टेट बैंक में पैसा रखवा दें थोड़ी देर, जब तक हमारे रिजर्व्स होते हैं। हम सुन लें ना, हम हो सकता है आईएमएफ के पास जाना पड़े। हम अभी देख रहे हैं कि हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शंस यही हैं कि बाहर से हम 2-3 ममालिक से बात कर रहे हैं, अगर वो हमारे बैंक के अंदर पैसे रखने के लिए तैयार हैं, वो एक तरीका होगा कि हमारे रिजर्व ऊपर चले जाएंगे। ये हमें एक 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 पीरियड से गुजरना पड़ेगा, जब तक कि जो रिफॉर्म्स हम लेके आ रहे हैं, जो मैंने आपको शुरू में बताई, एफबीआर की, लोगों की इन्वेस्टमेंट लाने, गवर्नेंस सिस्टम, इदारे ठीक करने, चोरी खत्म करनी, ये जब तक ये इसके लिए एक टाइम लैग है। ये आज तो नहीं होगा ना, अगर आज शुरू करेंगे 6 महीने 1 साल के बाद इसका सामने आएगा पब्लिक। उस तक ये जो ब्रिजिंग लोन है, यानी ये इस पीरियड में हमें मदद चाहिए, और उसके अलावा हमारे पास चारा है, कोई नहीं है। तो जब तक एक मिनट, ये जब हम यहां से निकल जाएंगे, मैं आज आपको कह रहा हूं कि अल्लाह ने इस मुल्क को वो चीजें दी हैं, कभी हमें किसी से ना कर्जे लेने पड़ेंगे, स्टेज आएगी ना, हमें कर्जे लेने पड़ेंगे ना, हमें किसी से एड मांगनी पड़ेगी, क्योंकि इस मुल्क में सब कुछ है। ये एक उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से शुरू से प्रोसेशन बनी हुई है कि इधर 2 से 3 माह खत्म हुए और इनकी छुट्टी हो गई, और एक किसी मसलहत के तहत इनको लगा दिया गया था, और इसी वजह से हमें अपेरेंटली ऐसा लगता है कि इनके चेहरे के ऊपर डिप्रेशन है और कंफ्यूजन है। तो इसके इसका क्या सोल्यूशन निकालेंगे, गारंटी देते हैं कि ये 5 साल पूरे करेंगे अपने? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, कोई उस्मान, जब तक तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है पंजाब में, उस्मान बुज़दार आपके चीफ मिनिस्टर हैं। सेकेंडली, मैं आपको ये वाजह कर दूं कि देखिए, हमारी बड़ी बदकिस्मती है, मैंने जो कमेंट्स पढ़े मुझे बड़ी तकलीफ हुई कि किस तरह के हमारे लोग हैं कि एक शरीफ आदमी एक पासमानदा इलाके से आता है जिसमें आजजी है, जिसको जिसकी शराफत को लोग गलत समझते हैं, कि एक आजजी है, एक इंसान, एक ऐसा इंसान है जो दूसरे इंसानों की कदर करता है, फिक्र करता है, उसको, क्योंकि हमें गलत आदत पड़ी हुई है, या हमें बादशाहों की आदत पड़ी हुई है, 50-50 गाड़ियों के कॉन्वॉय में चलने की, बड़े बड़े महलों में रहने की, कौम के पैसे पे सिर्फ एंटरटेनमेंट जो 5 साल की थी, जो पिछले चीफ मिनिस्टर की एंटरटेनमेंट थी, वो 35 करोड़ रुपया थी। यानी वो आदतें पड़ी हुई हैं कि शाहाना अवाम के पैसे, ये कंगाल करके जो चले गए हैं, ये अवाम के पैसे पे रह कैसे रहे थे, 4-4 कैंप ऑफिसर्स बनाए हुए थे जिसपे खर्चा टैक्स का देता था। एक आदमी जो अभी से आते साथ ही दिन इनका महीने का सीएम हाउस का खर्चा होता था 55 लाख से 8 लाख पे आ गया, हर महीने का 55 लाख खर्चा था, वो 8 लाख पे आ गया। यानी ये चीजें आप अप्रिशिएट करें, मुझे बुरा अजीब लगता है कि आप एक तरफ तब्दीली चाह रहे हैं और दूसरी तरफ बादशाह चाह रहे हैं। जी लास्ट बताइएगा जी, ये जो इनिशिएटिव है एंटी करप्शन, जो करे, देखिए करप्शन सिर्फ तब काम है, आज तक करप्शन की ड्राइव्स कामयाब क्यों नहीं हुई, वो सिर्फ मुखालफीन के खिलाफ होती है। वो कामयाब तब होगी, वो कामयाब तब होगी जब आपके ऐसा आपका नैब हो जो किसी में फर्क ना करे। और ये नैब तो पहली दफा, ये तो सारों को, हमारे पीटीआई वालों को भी बुलाया हुआ है, मुझे उन्होंने वो पख्तूनख्वा में वो हेलीकॉप्टर पे बुलाया हुआ है, इनके भी बुला रहे हैं, हम जवाब दे देते हैं जाके, ये शोर मचा देते हैं। तो इसलिए नैब तो आजाद है। बड़े बुनियादी दो सवाल हैं आम इंसान के लिए, खान साहब मेरा क्वेश्चन ये, जैसे अभी आपने कुछ हकायक बताए हैं कि हम कर्जों में दबे हुए हैं, इतना कर्ज है हर हर शोबे में, हर डिपार्टमेंट, तो इसके ऊपर बिजली की जैसे कीमत बढ़ने की आपने बताया बढ़ानी मजबूरी है, गैस की बढ़ानी मजबूरी है, जब आप इस चीज पर कवर कर लेंगे, जो ये कीमतें बढ़ रही हैं, क्या ये कीमतें वापस आएंगी? देखिए,
قیمتیں تب بڑھتی ہیں، قیمتیں کیسے بڑھتی ہیں؟ اب بجلی کا اگر آپ خسارہ کر رہے ہیں بجلی کا، تو یا آپ قیمتیں بڑھائیں گے یا آپ اس کو سبسیڈائز کریں گے. سبسیڈائز آپ تب کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس پیسہ ہو، جب آپ کے پاس سرپلس ہو، جب آپ کی خرچے اور آمدنی کے اندر بجائے آپ کے خرچے زیادہ ہوں آپ کی آمدنی زیادہ ہو تو آپ سبسیڈائز کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ کا خسارہ تاریخی ہو، کبھی پاکستان میں اتنے بڑے خسارے نہیں تھے جو آ جائیں، چاہے آپ ٹریڈ گیپ پہ چلے جائیں اور چاہے آپ فسکل ڈیفیسٹ پہ چلے جائیں، تو جب اتنا بڑا خسارہ ہے تو سبسیڈائز کدھر سے کرنا ہے اس کو؟ تو ظاہر ہے وہ قیمتیں ہی بڑھیں گی. تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں، یہ جو اصلاحات ہیں اس کا ساری اکانومی کو ریسٹرکچر کر رہے ہیں، اداروں کو چینج کر رہے ہیں، ریسٹرکچر کر رہے ہیں. لیکن اس کا آج اگر آپ کریں گے تو وہ 6 مہینے سال کے بعد اس کو افیکٹ ہوگا، آج تو نہیں ہونے لگا. تو آج انشاءاللہ اب ایک ہی طرح ہے کہ ہم یہ خسارہ کم کر سکتے ہیں اور لوگوں کو یہ مہنگائی سے بچا سکتے ہیں، وہ ہے ان سے پیسہ ریکور کریں. اسی سے ریلیٹڈ ہے، آپ جو سابقہ حکمران کرپشن کرتے رہے، عوام پر مہنگائی آتی رہی، آپ بھی عوام پر مہنگائی لانے کی بات کر رہے ہیں، آئی ایم ایف کے پاس جانے کی بھی بات کر رہے ہیں، تو عوام کا کیا قصور ہے کہ ان کو مہنگائی کے اس دوبارہ جال کے اندر جو ہے آپ الجھا رہے ہیں کہ گیس، بجلی، سب چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتی؟ وزیر اعظم عمران خان میڈیا نمائندوں کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مہنگائی پر کنٹرول کرنا ہے تو لوٹا ہوا پیسہ. ہماری عوام کا یہ حال ہے کہ سارے برے صغیر میں آج ہیومن ڈیولپمنٹ جو کہتے ہیں کہ عوام کو اوپر لانا، یعنی عوام کے اوپر سرمایہ کاری کرنا، وہ سارے برے صغیر میں سب سے پیچھے رہ گیا پاکستان. تعلیم میں ہم سب سے پیچھے رہ گئے. آپ ہاسپٹلز اور ڈاکٹرز ریشو، نرسز دیکھ لیں، وہ ہم سب سے پیچھے رہ گئے ہیں. سارے جو سوشل انڈیکیٹرز ہیں اس میں پاکستان پیچھے رہ چکا ہے. پاکستان پیچھے چلا گیا ہے، اور پیچھے چلا گیا ہے میں آپ کو یہ وجہ بتا رہا ہوں. میں 22 سال سے کہہ رہا تھا کہ جب تک آپ کرپشن کے اوپر قابو نہیں پائیں گے، کرپشن ایک ملک کو ایک کینسر کی طرح، ایک دیمک کی طرح کھا جاتی ہے. یہ جو سارے آپ کے یہ جو آج کل ملک ہیں، جو آپ غریب ملک جن کو کہتے ہیں، غریب ملکوں کی وجہ یہ ہے کہ کرپشن، وسائل کی کمی نہیں ہوتی. کرپشن کرتی کیا ہے؟ سب سے پہلے جو پیسہ عوام پہ خرچ ہونا ہوتا ہے وہ چوری ہو کے باہر چلا جاتا ہے. یہ جو فلودے والے کے پاس 2 ارب ہے، اس طرح پیسہ باہر نکل جاتا ہے. اور دوسری چیز، پیسہ چوری کرنے کے لیے پہلے ادارے تباہ کرتے ہیں. آپ اگر ادارے تباہ نہ کریں چوری نہیں ہو سکتی. تو جو دو نقصان کرواتے ہیں نا، پہلے تو چوری اور پھر چوری کرنے میں ادارے تباہ، اس سے ڈبل نقصان ہوتا ہے معاشرے کو، جو کہ انہوں نے پاکستان میں کیا. ایک ادارہ بتائیں پاکستان کا جو ٹھیک چل رہا ہے. ایک مجھے بتا دیں گورنمنٹ کارپوریشن جو نقصان نہیں کر رہی، یوٹیلیٹی سٹور جیسی بھی 14 ارب روپے کا نقصان کر رہی ہے، ایک ادارہ بتا دیں. یہ اس لیے کہ پاکستان کے جو انسٹیٹیوشن چیک کرتے ہیں کرپشن کو، انہوں نے ان کو ختم کر دیا. اس لیے جب ہم کیا کریں گے، ان سب کو اب ٹھیک کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. یہ جو 1.5 مہینہ گزرا ہے، یہ صرف اور صرف ڈپارٹمنٹس کو، میں باری باری ڈپارٹمنٹس کو مل رہے ہیں، ٹاسک فورسز بنا رہے ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے. ادارے ٹھیک ہوں گے ٹیکس کلیکٹ ہوگا، چوری کم ہوگی. جب آپ کی ڈائریکٹ، دیکھیں دو قسم کی ٹیکسیشن ہے، ایک ہے ٹیکسیشن جو ڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے. ڈائریکٹ ٹیکسیشن وہ ہوتی ہے جو پیسے والے لوگوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے. انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہوتی ہے جو چیزیں مہنگی کر کے ٹیکس لیتے ہیں. دنیا کے اندر 60%, 50% ڈائریکٹ ٹیکسیشن، پیسے والوں سے ٹیکس اکٹھا کیا جاتا ہے، یا 90% ٹیکس انڈائریکٹ عوام سے مہنگائی کر کے اکٹھا کیا جاتا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں، ہم اب ٹیکس ریٹ بڑا کر رہے ہیں اور لوگوں کو لے کے آ رہے ہیں. یہ جو نوٹسز بھیج رہے ہیں، یہ پراپرٹیز پوچھ رہے ہیں، ایف بی آر کے اندر ہم چیک کر رہے ہیں. ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، بڑے بڑے گھر ہیں، ٹیکس نہیں دے رہے، ان کو لے کے آ رہے ہیں ٹیکس پہ. جب آپ پیسے والے لوگوں سے ٹیکس لیں گے تو پھر عوام کو آپ کو ٹیکس نہیں لگانا پڑے گا، پھر مہنگائی نہیں ہوگی. لیکن اس کو تھوڑا ٹائم لگے گا. آج تو 1.5 مہینے کے بعد تو میں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن آپ چینج دیکھیں گے، 3 مہینے میں دیکھیں گے انشاءاللہ، 6 مہینے میں دیکھیں گے، سال میں دیکھیں گے. اچھا خان صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس وقت پنجاب کی جو آپ کی کیبنٹ ہے، یہ آلموسٹ پچھلی کیبنٹ کے قریب قریب ہے، 40+ ہیں منسٹرز اور ایڈوائزرز ملا کے.
फेडरल कैबिनेट की तो कहीं ना कहीं कारकर्दगी नजर आती है, शायद वो डायरेक्ट आपकी एक्सेस में है या आप उनके ऊपर नजर रखे हुए हैं। पंजाब में सवाए चंद गुजरा के बाकी गुजरा अभी तक इन 40-50 जो दिन गुजर गए हैं कहीं नजर नहीं आ रहा, क्या वजह है कि इमरान खान की नजर से वो ओझल है और अगर कोई कारकर्दगी नहीं दिखाएगा कितनी देर तक आप ग्रेस पीरियड देंगे? लेकिन 90 दिन 100 दिन जो हमने अपने ऊपर दिए हुए हैं, 100 दिन के अंदर हम जो अवाम के सामने अपना प्रेजेंट करेंगे कि 100 दिन में तहरीक इंसाफ ने क्या कहा था और क्या किया, उसके अंदर ये वही 100 दिन का प्लान पंजाब में भी इम्प्लीमेंट हो रहा है, वही 100 दिन का प्लान पख्तूनख्वा में भी इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो हमारी अपने ऊपर कैबिनेट्स के ऊपर पूरा जोर लगाया हुआ है, इन्होंने डिलीवर करना है। 100 दिन के अंदर परफॉर्मेंस देखेंगे वजीरों की और उसके बाद इंशाल्लाह हम फैसला करेंगे कि कौन से वजीर आगे चलेंगे और कौन से वजीरों को हम चेंज करेंगे। मैं लास्ट हेलो देखो लास्ट मेरी बात, मैं फिर से ये कहना चाहता हूँ, मैं लोगों से 22 साल वादा कर रहा था कि मुझे अल्लाह जब मौका दिया तो अल्लाह मैंने इन बड़े बड़े करप्ट डाकुओं को पकड़ना है। मुझे कहते जी इमरान खान बड़ी गालियां निकालता है, गाली क्या है, डाकू को डाकू कहना ये गाली है? मैं जो अंदर देख रहा हूं, मैं फिर से आपको कह रहा हूं, जो मैंने FIA, क्योंकि FIA मेरे नीचे है, IB मेरे नीचे है, FBR से अब मैं चीजें निकाल सकता हूं, जो मैंने अभी तक देखा है, मैं अब कई शक्लें मेरे सामने आ रही हैं, जो मैं देख रहा था वो TV पे बैठ के शहबाज शरीफ लगे हुए थे, उनकी शक्लों पे खौफ नजर आ रहा था मुझे, उनको खौफ ये नजर आ रहा है कि उनको पता है कि मुझे पता चल रही है चीजें, और मैं अपनी कौम के सामने वादा करता हूं कि मैंने एक को नहीं छोड़ना, जितने मर्जी कहें जमहूरियत खतरे में है, असेंबली में शोर मचाए, जो मर्जी कर ले, ये मैंने अपनी कौम से वादा किया हुआ है, एक आदमी को नहीं इंशाल्लाह छोड़ूंगा, क्योंकि जिन्होंने इस कौम से यह किया है, जिन्होंने 28,000 अरब रुपए का कर्जा वो और मिला के गैस बिजली बाकी कर्जे मिला के 30,000 अरब का कर्जा चढ़ा हुआ है, जिन्होंने ये कौम से ये किया है, और ये जब शक्लें बना के मासूम मजलूम शक्लें बनाते हैं, शक्लें बना के जी ओहो मुझे बड़ी दर्द है, खादमे आला, ये है खादमे आला, असल ये है खादमे आला, जो ना फिक्र करता है, ना प्रोटोकॉल लेता है, ना कुछ करता है, लोगों में घुलता है, गरीब घराने का घर में बिजली नहीं है इसके, ये है खादम जो कि अवाम की खिदमत करेंगे, वो बड़े बड़े जाति 70 करोड़ रुपए की दवा अवाम के टैक्स के पैसे पर बनाइए, वहां इनके जरा 65 करोड़ रुपए का सिर्फ नवाज शरीफ का फॉरेन ट्रेवल था, क्या किया जनाब 65 करोड़ रुपए, मुझे बताएं आपने क्या चीज किया, मुझे सारी जगह से दावते हैं, मैं तो नहीं कहीं जाता, मैं क्यों जाऊं, मैं क्यों अपने मुल्क, मेरा मसला मुल्क के अंदर है, मैं बाहर किधर चक्कर मार रहा हूं, हाँ कभी जरूरत पड़ेगी जाऊंगा, जब मैं ये समझूंगा कि मैं मेरे बाहर जाने से मेरी कौम को फायदा होगा, कोई इन्वेस्टमेंट आएगी, मैं तब जाऊंगा, कोई जा रहा है जी लंदन में छुट्टियां मना रहे हैं, कोई सारे चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, मुल्क का बुरा हाल करके चले गए, ये जिस तरह इन्होंने बेदर्दी से पाकिस्तान को इस्तेमाल किया है, बिजनेसेस बनाई हैं अपनी, इनके साथ इनके लोग, मुझे उनकी भी चीजें पता चल रही है, जितनी ज्यादा जो शोर मचाते थे, जब पता था कि पैनामा में पकड़ा गया प्राइम मिनिस्टर, उनको सरों को TV पे उन्होंने कहा हुआ था कि इन्होंने बाहर, हमें पता है कि इनके फ्लैट्स हैं, और बाद में जाके मुकर गए, क्योंकि उन्होंने खुद चोरियां की हुई हैं, क्योंकि वो साथ मुलव्वस थे, और अब मुझे पता चलता जा रहा है, तो मैं देख रहा था वो जो शोर मचा रहे थे ना बड़ी जोर जोर से शहबाज शरीफ के लिए, मैं देख रहा था कि कितने कितनी देर जेल से बाहर रहेंगे, ज्यादा नहीं रहेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म इमरान खान लाहौर में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। करप्शन के खिलाफ ऑपरेशन पूरी शिद्दत से जारी रहेगा, कौम का पैसा है, लूटा हुआ पैसा है, ये वापस लाएंगे, मुल्क के कर्जे उतारेंगे और अवाम को
100 दिन और उसके बाद 3 माह 6 माह में वाज़े तब्दीली नजर आना शुरू होगी। महंगाई की एक लहर के बाद बतदरीज महंगाई में कमी भी आएगी।